Watch out! एक तो ऊपर चढ़ रहा भाई, तो ऊपर नहीं। एक एचपी है, साइड में पड़ा हल्का सा थोड़ा सा उसको। एक नेट और करता हूं, वहां मजाक करके बंदा नॉक है। भाग गया वो डैमेज है ना, वो एक एचपी हो गया, वो बिल्कुल एक एचपी होगा। Help! ओ मैं भी नॉक हो गया। मैं मेरे मेरी थी उन कमेंट ने। Watch out! Watch out! नेट रस हो Help! Awesome. कर दिया। Watch out! Awesome. Thank you. Awesome. पता ही नहीं लगा, पता ही नहीं। ये कैसे होगा ये बात वाला करना। तन्ने बताया नहीं मकेला भाई 9% से अच्छी इस टाइम और डिवाइस भी अच्छा। ये 5 डिवाइस टट्टी इसकी सेंसी 20 की पिंग दिखावे, 20 की पिंग दिखा जाए बहन चला सर्कल में आज टिकर हो जाए, कर लो मैं खेल रहा हूँ रस करेंगे मैं वहां से। तो 5 की एमो दे दो, कम कर दो। ले ले लो। रोक लो नूब को। नूब का 10 किल मारा, 10 किल मारा। रोक लो आज नूब को, कोई रोक सकता है तो रोक लो। Watch out! रूम चैट में पहले ही लिख दिया, रूम चैट में पहले लिख रखा नूब तो नूब है, टी2 करके जीत जा रहा है यो। तो कल मैं ही बनूंगा एमवीपी। रजर वजर नहीं बनना, मैं तो ट्रेनिंग करूंगा कल को इसकी बात का। अभी कल सुबह ट्रेनिंग करूंगा जीते से। वो मेरा भी किल दो बे अपना ले ले। Marked a location. कोई नहीं अपार्ट में मैं तो 5 क्या मुझे दिया है 3 2 3 दे दिया तो इधर आ लूट लो खाली फिर देगा तुम भी सारे खाली फिर देगा तुम भी मार्क द लोकेशन ज्यादा मत मार्क कर जा रहा है खाली मैं दूसरे रतन को तो कर पाया 6 बड़ा भाई होता है और निकलता मार्क में आएंगे अरे पुलिस रानू कर दिया काका बैठो तावड़े बैठो फिर अन्नो होगा बचला नो गाड़ी आइजन नो ये लेकिन ये दोनों से चला आइजन का होगा नहीं मैं देखो आपने आइजन का पता है आपने सिर पे अरे आइजन कौन सा पता है
Watch out! बंदे देख रहे हैं यहाँ पे कोई है नहीं है Mark the location. Watch out! वो देख दो साइड कर दे बहन वाले तेरा भाई तो ये देख ले वाला मुंह का काम है ये देख इसमें तो ये सब लगायो यहां ना पकड़ लियो तुम मेरा होए Watch out!